الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا وقعت الواقعه ليس لوقعتها كاذبه وقال الله تعالى في موضع اخر اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها وقال الله تعالى في موضع اخر اذا الشمس كورت وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْعُرُوشُ حُشِرَتْ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ انْفَعْنِي بِمَا عَلَّمْتَنِي وَعَلِّمْنِي مَا يَنفَعُنِي وَزِدْنِي عِلْمًا اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم میرے دینی اور اسلامی بھائیوں پردہ نشین خواتین اسلام آج اللہ رب العزت کا بڑا شکر و احسان ہے کہ ہم لوگ اللہ کے اس گھر میں اول وقت میں بروز جمعہ خطیب کے ممبر پر چڑھنے سے پہلے اس کے گھر میں جمع ہو کر حقیقی جمعہ کے ثواب سے بہراور ہونے کا فیض حاصل کر رہے ہیں اور اللہ رب العزت کا یہ بھی بڑا کرم اور احسان ہے کہ ہم کو بیمار بنا کر اسپتالوں میں سلانے کے بجائے صحت و عافیت کے ساتھ اس کی عبادت و بندگی بجا لانے کے لیے اس کے گھر میں ہمیں جمع کیا آپ کے سامنے قیامت کی نشانیوں کے عنوان پر قرآن اور حدیث کی روشنی میں لب کشائی کرنے کھڑا ہوں جس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں یہ قیامت کی علامتوں کی یہ ماحول اور یہ ایام ہیں ایسا نہ سمجھیں کہ ابھی علامتیں آنا باقی ہیں بلکہ یہ سمجھ لیں کہ علامتیں بہت ساری آ چکی ہیں بس چند علامتوں کا انتظار ہے قیامت کی نشانیوں میں دو قسم کی نشانیاں ہیں ایک علامات صغرا ایک ہے علامات کبرا علامات صغرا کہتے ہیں چھوٹی نشانیاں علامات کبرا کہتے ہیں بڑی نشانیاں مطلب مہدی علیہ السلام کا آنا یہودیوں سے جنگ ہونا دجال کا آ جانا عیسیٰ علیہ السلام کا نازل ہونا یاجوج ماجوج کا نکلنا اور آسمان سے دھواں نکلنا زمین تین جگہ سے اندر دھسا دیا جانا اور اسی طرح زمین سے ایک جانور نکلنا جو انسانوں جیسے بول بولتا ہے اور سورج کا مغرب سے نکلنا اور ملک یمن سے ایک آگ نکل کر سارے لوگوں کو میدان محشر کی جانب ہانکنا یہ ہے بڑی نشانیاں لیکن وہ بڑی نشانیاں آنے سے پہلے آج چھوٹی نشانیوں میں سے بے شمار نشانیاں آ چکی ہیں اور روزانہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں ان علامات قیامت کو ذکر کرنے کا وجہ کیا ہے ان کو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے مقصد یہ ہے کہ آپ قیامت سے زیادہ دور نہیں ہو آپ خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہو آپ اپنی دنیا کی زندگی سے ذرا دل لگانا چھوڑ کر آخرت کی جانب دل لگا کر اپنی آخرت کا توشہ تیار کرو
अल्लाह तबारक व तआला कहता है कुरान मजीद के अंदर, इख्तरबतिस साअ वहुम फी गफलति मोरिजून। ऐ मेरे बंदो, क़यामत बिल्कुल करीब आ गई और तुम अभी तक काबे गफलत में पड़े हुए हो। अल्लाह क्या कह रहा है, इख्तरबतिस साअ, क़यामत करीब आ गई, वहुम फी गफलति मोरिजून, उसके बावजूद तुम काबे गफलत में पड़े हुए हो। ना नमाज़ों की पाबंदी हमारे अंदर, ना सच्चाई, ना अमानतदारी, ना दीनदारी, ना हमारे अंदर ईमानदारी, ना औरतों के अंदर हया पर्दा, ना हमारे घरों में इस्लामी माहौल, ना हमारे कारोबार हलाल के, ना हमारी ज़िंदगियों से अल्लाह खुश, बल्कि हमारी ज़िंदगियों से शैतान खुश है और हम दुनिया परस बनकर बैठ चुके हैं। अल्लाह यही कहता है, वहूँ फी गफलति मोरिजून, तुम ख्वाब गफलत में पड़े हुए हो, अपने ख्वाब गफलत से निकलो, अल्लाह की इबादत करने लगो, क़यामत की तैयारी करो। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बुखारी की हदीस में बयान फरमाते हैं, बुइस्तु अना वस्सा का हातैन, अल्लाह ने मुझे और क़यामत को इस तरह भेजा है। अपनी दो उंगलियों को नबी मिलाकर इशारा करके बताते हैं, दो उंगलियों से मुराद एक शहादत की उंगली, एक दरमियान की उंगली। इन दो उंगलियों को मिलाकर नबी बताते हैं, जिस तरह ये शहादत की उंगली दरमियान की उंगली से दूर नहीं है, जुदा नहीं है, उस तरह ये जितनी करीब है, अल्लाह मुझे और क़यामत को दुनिया में ऐसे भेजा है। मैं तो आ चुका हूँ, क़यामत बिल्कुल मेरे साथ है, क़यामत बिल्कुल करीब है। ये कब फरमाए थे नबी? आज से 1450 साल पहले बताए थे। लेकिन इन 1450 साल के अरसे में तकरीबन 100 से ज़ायद छोटी निशानियां हैं क़यामत की, जिसमें से 80 पर 6 मशहूर छोटी निशानियां हैं। उन निशानियों में से बेशुमार निशानियां हम अपनी आँखों से देख रहे हैं और बहुत सारी निशानियां देखना बाकी है। लेकिन याद रखना, जिस वक्त ये बड़ी निशानियां दुनिया में वकूअ पज़ीर होना शुरू हो जाएंगी, अल्लाह ताला न किसी की नेकियां कबूल करेगा, न किसी की दुआ कबूल करेगा, न किसी की तौबा कबूल करेगा, न किसी का ईमान अल्लाह लाना कबूल करेगा। अल्लाह के नबी कहते हैं, बादिरु बिल आमाली सित्ता, मेरे उम्मतियों, दुनिया में 6 अलामतें जाहिर होने से पहले नेकियां करने में जल्दी कर लो। 6 चीज़ें जाहिर होने से पहले, वो 6 चीज़ों में नबी जिक्र करते हैं, दज्जाल निकलने से पहले नेकियां कर लो, ईसा आने से पहले नेकियां कर लो, दुखान, अरबी में दुखान कहते हैं धुआं को, एक ऐसा धुआं निकलेगा आसमान से इंसान इंसान के आगे खड़कर भी देख नहीं पाएगा, इतना धुआं तारी हो जाएगा, मोमिन को सर्दी और जुखाम हो जाएगा इस धुआं से, और काफिरों के चेहरे मस्क कर दिए जाएंगे। इस धुआं के आने से पहले नेकियां कर लो। वदाबतुल अर्द, जमीन का जानवर निकलने से पहले जो इंसानों जैसे बोल बोलेगा, सारी दुनिया में घूमेगा, मोमिनों को काफिरों को डिवाइड डिवाइड करके रख देगा, ये जानवर निकलने से पहले नेकियां करने में जल्दी कर लो। वतुलु इश्शम्स मिन मगरिबिहा, सूरज का मगरिब से निकलने से पहले नेकियां करने में जल्दी कर लो। क्यों बताए अल्लाह के नबी ये 6 निशानियां क्यों बताए? वो खुसूफिन सलासा, जमीन 3 जगह से धसाए जाने से पहले, जजीरे अरब में, शिमाली मशरिका में और शिमाली मगरिब में। अमेरिका, शिमाली मशरिक मतलब अमेरिका, शिमाली जुनूब मतलब अफ्रीका, और जजीरे अरब दुनिया के 3 बड़े हिस्से अपने अंदर दबा के रख लेगी। अल्लाह के नबी कहते हैं, इन 6, जबकि क़यामत की 10 निशानियां हैं, उन 10 में से 6 निशानियों के बारे में अल्लाह के नबी बोले। क्यों बोले? जब ये 6 निशानियां आएंगी तो कोई नेक अमल करना भी चाहेगा, अल्लाह उसकी नेकियां काउंट नहीं की जाएगी, उसकी नेकियों को जमा नहीं किया जाएगा। अब हम जिस माहौल से गुजर रहे हैं, ये छोटी निशानियों का ज़माना है, बड़ी निशानियों का नहीं, छोटी निशानियों का ज़माना है। इन छोटी निशानियों में से बहुत सारी निशानियां आ गई, फिर भी हम काबे गफलत में पड़े हुए हैं, हम काबे गफलत में पड़े हुए हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, ऐ मेरे उम्मतियों, मेरा दुनिया में आना क़यामत की निशानियों में की एक निशानी, और दुनिया में ताऊन की बीमारी कसरत से आना, ताऊन की बीमारी आना, प्लेग की बीमारी बोलती है इसे, चूहों की बीमारी, पूरा गांव का गांव तबाह बर्बाद हो जाता, यह ताऊन की बीमारी दुनिया में आना,
कयामत की निशानियों में की एक निशानी बैतुल मक़दिस फतह होगा, कयामत की निशानियों में की एक निशानी हज़रत उमर बिन खत्ताब के ज़माने में बैतुल मक़दिस फतह हुआ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं इसी तरह माल इतना कसरत अल्लाह ताला माल मुसलमानों को अता करेगा, सारी दुनिया में अता करेगा कि लोग ज़कात लेकर दर दर भिखारियों की तरह भटकेंगे, लेकिन इनकी ज़कात उसूल करने वाला, सदका लेने वाला पूरी दुनिया में चप्पे चप्पे में एक माई का लाल नहीं मिलेगा। इतनी दौलत की फरावानियाँ अल्लाह कर देगा, फितनों का बहुत ज़्यादा ज़ुहूर होगा, दुनिया में कसरत से फितने वक़ू पज़ीर होंगे। दुनिया में आप खुद अपनी ज़िंदगी को देख लो, एक फितना बुझे रहता दूसरा फितना उठ को बैठता, यहाँ बीवी को इलाज कराते कराते थको गए रहता वहाँ बच्चे बीमार पड़ जाते। एक फितना बोलती आजमाइश, फितना बोलती आजमाइश, मोमिन की ज़िंदगी आजमाइशों की चक्कर, लेकिन ये फितना आजमाइश भी है और दुनिया के फितने भी हैं। एक फितने से निकलेगा दूसरे फितने में पड़ेगा, एक परेशानियों से निकलेगा तो दूसरे परेशानियों से घेर लेंगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं मशरिक़ से सबसे ज़्यादा फितने निकलेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई अल्लाहुम्मरहम मिनश्शाम अल्लाहुम्मरहम मिनल यमन, ऐ अल्लाह मुल्के शाम पर तू रहम फरमा, मुल्के यमन पर तू रहम फरमा। ऐ अल्लाह के नबी इराक़ के लिए भी दुआ कीजिए ना, सहाबा बार बार कह रहे थे, नबी ने इराक़ के लिए दुआ नहीं किया। तीन मरतबा दुआएं किए अल्लाह मुल्के शाम पर रहमत नाजिल कर, अल्लाह मुल्के यमन पर न रहमत नाजिल कर, लेकिन इराक का जब नाम आया तो नबी ने कहा मैं इराक के लिए दुआ नहीं करूंगा, क्योंकि अल्लाह कहता है ये शैतान का सींग वहीं से निकलेगा। इराक में नजद जहां है नजद, यहीं से दज्जाल निकलेगा और ये शैतान का सींग होगा जहां से कयामत के बड़े बड़े फितने यहां से निकलेंगे। मैं इराक के लिए दुआ नहीं करूंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं ऐ मेरे उम्मतियों ये याद रख लो बहुत सारी जंगें कयामत की निशानियों में एक निशानी होंगी। जंगे जमल कयामत की निशानियों में एक निशानी, जंगे सिफीन जो सहाबा किराम के बीच में हज़रत उस्मान गनी के शहादत के बाद क्या खलीफतुल मुस्लिमीन के शहादत का बदला लें या आने वाले हालात को संभालें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे थे हालात को संभालेंगे बाद में जंग करेंगे, आधे सहाबा कह रहे थे खलीफतुल मुस्लिमीन के कत्ल का बदला पहले लेंगे बाद में खिलाफत देखेंगे। सहाबा सहाबा के बीच में मारका हुआ जंगे जमल जंगे सिफीन कयामत की निशानियों में एक निशानी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं खल्क़े कुरान के फितने वकू होंगे। खल्क़े कुरान दुनिया में कुरान को मखलूक बोलने वाले फितने कोर पैदा हो जाएंगे। इमाम अहमद इब्न हंबल के ज़माने में वक्त का बादशाह यह कह रहा था कि कुरान मखलूक है, इमाम अहमद इब्न हंबल कह रहे थे ईतूनी बि किताबिल्लाह व सुन्नति रसूलिल्लाह, मुझे अल्लाह की किताब से या हदीस रसूल से एक दलील बता दो मैं मान लूंगा कुरान अल्लाह की मखलूक है, वरना ये अल्लाह का कलाम है ये अल्लाह की सिफत है। अगर मखलूक कहूँगा क़यामत के करीब सारी मखलूक बर्बाद कर दी जाएगी और अल्लाह का कलाम बर्बाद नहीं होगा। ये अल्लाह का कलाम है यह बर्बाद होने के लिए नहीं आया। अल्लाह क़यामत के करीब कुरानों के हरूफों को दुनिया में डिलीट करके रख देगा, ऑटोमेटिक कुरान के हरूफ मिटा दिए जाएंगे, कुरान बर्बाद नहीं होगा। आखिरकार मार मार कर वक्त का बादशाह हलाक कर दिया इमाम अहमद इब्न हंबल को। नबी कहते हैं कुरान को मखलूक बोलने वाले नालायक कयामत के करीब पैदा होंगे, ये कयामत की निशानियों में की एक निशानी है और कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक 30 झूठे नबूवत के दावा करने वाले दुनिया में पैदा नहीं होंगे। 30 नबूवत का दावा करने वाले कज़्ज़ाब झूठे पैदा नहीं होंगे, जिसमें से ये अहमद ये गुलाम अहमद कादियानी भी नबूवत का दावा करने वाला है। ऐसे बहुत सारे हैं जिन्होंने नबूवत के दावा किए करते आ रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी दो आदमियों ने नबूवत का दावा किया था, एक मुसैलमा कज़्ज़ाब एक अस्वद अंसी नाम का। अल्लाह की नबी के ज़माने में ये नबूवत का दावा किए, नबी ने इनके लिए बद्दुआ की, अल्लाह ने इनको इबरत का निशान बनाकर दुनिया से हटा मिटा दिया। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों इन नबूवत के दावा करने वालों 30 कज़्ज़ाब में से
आखिरी कज़्ज़ाब जो दुनिया में नबुवत का दावा करने वाला आएगा वह दज्जाल होगा। दज्जाल जब दुनिया में आएगा वो भी यही कहेगा, मैं तुम्हारा नबी हूं, लोग उसे नबी मान लेंगे। जब देखेगा कि लोगों ने मेरी नबुवत को तस्लीम कर लिया तो नबुवत को छोड़कर खुदाई दावा करने लग जाएगा दज्जाल। ये 30 कज़्ज़ाब नबुवत के दावा करने वालों में से आखिरी कज़्ज़ाब का ना दज्जाल होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि ऐ मेरे उम्मतियों, ये बात याद रख लेना, अमान को दुनिया से निकाल दिया जाएगा, अमन व अमान के लिए लोग तरसेंगे, सारी दुनिया में उनको अमन और अमान कहीं नहीं मिलेगा। इसी तरह तुर्कों से जंग की जाएगी और इसी तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं दुनिया से अमानतों को ज़ाया कर दिया जाएगा। सहाबाए किराम को अल्लाह के नबी दर्स दे रहे हैं, अचानक एक सहाबी आते हैं, कहते हैं अय अल्लाह के नबी मुझे बताइए मता तक मुसा, अय अल्लाह के नबी क़यामत कब आएगी, मता सा क़यामत कब आएगी। अल्लाह के नबी ने कहा जब अमानतें जाए होने लगेंगी कयामत का इंतजार करना। सहाबा ने फिर पूछा अय अल्लाह के नबी अमानतें जाए होने का मतलब क्या है। नबी ने बयान फरमाया ना अहल लोगों को जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी, यही है अमानत को जिया करना। गैर जिम्मेदार लोगों को जिम्मेदार बना दिया जाना, जाहिलों को जमात के बड़ा बना दिया जाना, या एक नंबर के जो कौम में बड़ा, जो पॉलिटिक्स में बड़ा उन्हें जमात का बड़ा, जो पैसे में बड़ा उन्हें जमात का बड़ा, हालांकि उसके पास ना इल्म है ना अकल है ना बुर्दबारी है। कौम का सबसे बड़ा जाहिल कौम का अमीर बनकर बैठ जाएगा। अल्लाह के नबी ने कहा यह अमानतों का जिया है और ये अगर ऐसा होने लगे जाहिल तुम्हारे उमरा बन जाए कयामत का इंतजार करना। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला नेक लोगों को दुनिया से उठा लेगा, इल्म को दुनिया से निकाल लेगा। अरे मेरे उम्मतियों, इल्म को दुनिया से निकाल लेने का मतलब यह है दुनिया में उलमाए हक वल्ला मौत देना शुरू करेगा। उलमाए हक दुनिया में बाकी नहीं बचेंगे, एक बात दिग्रे दुनिया से उठा लिए जाएंगे। उलमाए किराम को मौत देकर दुनिया से अल्लाह को इल्म को उठा लेगा, अच्छे लोग निकल जाएंगे। यज़हब सालिहून, दुनिया से नेक लोग चले जाएंगे। वयबका हुफालात इनका हुफालात शईर तमर, और दुनिया में ऐसे बदबخت रह जाएंगे, ऐसे नालायक रह जाएंगे जिन नालायकों की अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। जैसे खजूरों के अनाज में निकलने वाला खोशा खजूरों के झत्ते में निकलने वाले खोशे को जब ऊपर से झड़ा दिया जाता खजूर नीचे गिरती ऊपर का भूसा हवा में उड़कर जैसे बाहर जाके गिरता। अल्लाह के नबी कहते हैं असल खजूर इन नेक लोगों की सिफत है, नेक लोगों की मिसाल है ये खजूर, और उसके ऊपर का भूसा जो हवा में उड़कर जाता जिसे खेत वाले को कोई ज़रूरत नहीं रहती इन भूसों के जैसे रहेंगे जिनको अल्लाह की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, ऐसे बदबخت दुनिया में बाकी रह जाएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं जिना कसरत से किया जाएगा। आज हम क्या समझते हैं एक मर्द एक औरत का मिलाप ये जिना का नाम है। इस जिना से पहले हमारे नौजवान लड़के और लड़कियां हजार किस्म के जिना में मुब्तला हैं, उनको शऊर भी नहीं कि वो कौन कौन सा जिना कर रहे हैं। अल्लाह के नबी कहते हैं अल आइनानु यज़नियान वल यदानी यज़नियान वल रिजलैनी यज़नियान वल उज़नैनी यज़नियान, दो कान तुम्हारे जिना करते हैं, दो आंखें तुम्हारी जिना करते हैं, दो हाथ तुम्हारे जिना करते हैं, दो पैर तुम्हारे जिना करते हैं। सहाबा ने पूछा अय अल्लाह के नबी आंखों का जिना क्या, हाथों का क्या, कानों का क्या, पैरों का क्या। पैरों का जिना जिना की जानिब चलकर जाना, हाथों का जिना ना महरिमों को छीना, गंदे गंदे वेबसाइट ओपन करना, गंदी गंदी वेबसाइट को ओपन करके आंखों का जिना उनसे गंदगी को देखना, कानों का जिना लड़कियों से घंटों तक फोन पर कॉलिंग से बातें करना, शहवत की बातें करना, ये तमाम जिना ये छोटे छोटे जिना सबसे बड़ा जिना शर्मगा का जिना। जब ये छोटे जिना होंगे आजा से आगे जाकर बड़े जिना का दरवाज़ा खोलेंगे, बड़ा जिना भी उसे सरजद होगा। क़यामत के करीब लोग कसरत से जिना करेंगे। आज जाकर देखो मार्केट में हम अपनी बेटियों को मेहंदी छुड़ाने वाले के हाथ में ले जाकर देते हैं कि ये इतने 100 रुपये में यहाँ तक मेहंदी छुड़ाएगा, ना महरिमों के हाथ में हमारी बीवी हमारी बेटी हमारी बहनों के हाथ देते हैं। सब ईद बोले तो आज के दिन वहाँ कहाँ मिले, वहाँ रस्ते में बैठे रहती मेहंदियाँ छुड़ाने वाले, बड़े बड़े शॉपिंग माला में बैठे रहती, उनके हाथों में हमारे महरिमों के हाथ देते हैं औरतों के, गैरत नहीं आती इसे दयूस ऐसे दयूस को। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बताई हुई हदीस है।
बताई हुई हदीस है, जिना कसरत से आम होगा कयामत के करीब। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, गाने बजाने के आलात दुनिया में आम हो जाएंगे, गाने बजाने के आलात को लोग आला हलाल कर लेंगे कयामत के करीब। यस्तहिल्लुनल उम्मा, मेरी उम्मत हलाल कर लेगी किसे? अल हरीर, रेशम के कपड़े को, वल खमर, शराब को, और वल माजीफ, और गाने बजाने के आलात को। आप देखो, पहले क्या था? रेडियो था, उसके बाद क्या आया? टेप रिकॉर्ड आया, उसके बाद क्या आया? ये वीसीआर कहते, वीसीपी कहते आया, उसके बाद क्या आया? डीवीडी आया, अब क्या आया? मेमोरी कार्ड, एंड्रॉइड फोन आ गया। हर एक के जेब में ब्लूटूथ के जरिए, हर एक के कानों में 24 घंटे गाने, जहां देखो। जर्नी करने के लिए बस चढ़ोगे, बस में गाने, कोई आप सैलून को जाओगे हजामती करने के लिए, बाल कम करने के लिए, वहां सैलून के अंदर गाने, किसी शॉपिंग मॉल में जाओगे वहां पर म्यूजिक गाने, किसी मार्केट में जाओगे वहां पर गाने। अल्लाह के नबी की हदीस है जी, ये हदीस है। पहले के लोग कसरत से कुरान पढ़ते थे, अल्लाह के जिक्र अस्कार की तस्बीह पढ़ते थे, लेकिन आज के ज़माने में कसरत से गाने सुने जाएंगे, ये गानों के बजाने के आलात आम हो जाएंगे। एक गाड़ी में बैठे तो डीजे बाजे, एक शादी में गए तो डीजे बाजे, एक फंक्शन में गए तो डीजे बाजे, एक मार्केट में गए तो डीजे बाजे, एक शॉपिंग मॉल में गए तो डीजे बाजे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी ने कहा, जो दुनिया में गाने सुनेगा उसके सीने में निफाक हम पैदा करेंगे, और कयामत के दिन सीसा पिघला कर उसके कानों में डालेंगे। गर्म खोपरे का तेल हद से ज्यादा गर्म करके दो खतरे नहीं डाल ले सकते तुम्हारे कान में। हद से ज्यादा नौ गर्म की बात नहीं कर रहा, हद से ज्यादा गर्म करो, दो खतरे खोपरे के तेल कान में डालने को देखो, तुम्हारा कान बर्दाश्त नहीं करेगा, तुम्हारे कान के पर्दे फट जाएंगे। जब तुम खोपरे का तेल बर्दाश्त नहीं करते, पिघलाया हुआ शीशा कैसे बर्दाश्त करोगे? जब बर्दाश्त करने की सकत नहीं है तो अल्लाह के वास्ते गाने मत सुनो। गाने सुनने वाला एक नंबर का मुनाफिक होता है, मोमिन की अलामत नहीं है गाने सुनना। अल्लाह के नबी कहते हैं कयामत के करीब गाने बजाने के आलात हलाल किए जाएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, शराब को पानी की तरह पिया जाएगा, लेबल बदल बदल के, नाम बदल बदल के शराब को कसरत से पिया जाएगा। विस्की कहते, ब्रांडी कहते, बियर कहते, सेंधी कहते, उसके नाम चेंज हो गए, लेकिन अल्लाह के नबी ने क्या कहा? कुल्लु मुस्किरिन खमर व कुल्लु खमरिन हराम। हर नशा पैदा करने वाली चीज शराब है, और हर शराब को अल्लाह ने हराम कर दिया, चाहे वो नशा पैदा करने वाली चीज तंबाकू क्यों ना हो, वो गुटखा क्यों ना हो, वो बीड़ी सिगरेट क्यों ना हो, वो गांजा अफीम क्यों ना हो, वो ड्रग्स क्यों ना हो, वो शराब क्यों ना हो, या कोई और चीज क्यों ना हो जिससे इंसान के बॉडी में नशा पैदा करता, हर हराम। अल्लाह के नबी ने कहा हर मुस्किरिन हराम, हर नशा पैदा करने वाली चीज हराम। और कयामत के करीब लोग कसरत से नशा आवर चीजें इस्तेमाल करेंगे, ये कयामत की निशानियों में एक निशानी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, कयामत के करीब बिल्डिंगें बनाने लगेंगे, मुसलमान एक दूसरे के बिल्डिंगों पर फख्र करने लगेंगे, ये मेरी इमारत, वो मेरी इमारत, तेरा ग्राउंड फ्लोर मेरा फर्स्ट फ्लोर, तेरा फर्स्ट फ्लोर मेरा सेकेंड फ्लोर। अरे फख्र करेंगे किस लिए? अरे कितने फ्लोर भी खड़ा कर लो, क्या खबर में आएगी तुम्हारी बिल्डिंग? ये खबर में आएंगे, ये बड़े बड़े ये झूमर, ये बड़े बड़े फ्रिज, ये बड़े बड़े टाइल्स, ये बड़े बड़े ग्रेनाइट, ये अंदर के सोफा सेट, ये टीवी, ये सारे तुम्हारी जिंदगी के आलात, क्या खबर में आएंगे? अल्लाह के नबी ने कहा अल्लाह माल देगा, माल देगा, माल का लोग गलत इस्तेमाल करना शुरू करेंगे। अल्लाह माल किसी को क्यों देता मालूम आपको? सहाबा इकराम को भी अल्लाह दौलत दिया। सहाबा में गिने चुने मालदार सहाबा थे, उस्मान गनी, अब्दुर्रहमान बिन औफ, मुसअब बिन उमर, हजरत सुहेब रूमी, चंद गिने चुने सहाबा मालदार थे। जाकर देखो इनकी जिंदगी, क्या इन्होंने बड़े बड़े इमारतें बनाकर ऐश व इशरत के झूलों में बैठकर झूले ये सहाबा? अल्लाहु अकबर, खिनात पसंदाना जिंदगी थी इनकी, लेकिन अपनी दौलत को गरीबों में, यतीमों में, मिस्किनों में, मोहताजों में, फी सबीलिल्लाह, राह जिहाद में, मस्जिदों में, मदरसों में बेशुमार लुटाते थे ये सहाबा। हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर क्या है? एक सेट है और दौलत आ रही डबल सेट खरीदना, और दौलत आ रही ट्रिपल सेट खरीदना, और दौलत आ रही टू व्हीलर बेच को फोर व्हीलर लेना, और दौलत आ रही और बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाना, और ज्यादा दौलत आ रही सुन्ना जमा करना, डायमंड के नकलेसा लेना,
खाली दौलत जमा करने का नशा, इसे दौलत का मिसयूज कहते हैं। याद रखना, तुम्हारी दौलत को तुम जैसा भी सरफ करो, ये दौलत तुमको जन्नत भी दिला सकती, ये दौलत तुमको जहन्नम में लेकर डूब भी सकती। जो इंसान अपनी दौलत का सही इस्तेमाल करेगा, ज़कात निकालेगा, गरीबों को तकसीम करेगा, अल्लाह ताला उसे जन्नत में मुकाम देगा, जैसे उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की दौलत राह फी सबीलिल्लाह में खर्च करने से नबी ने उनको जन्नत की बशारत सुनाई। जो इंसान बखीली कंजूसी करेगा, अपनी दौलत को राह फी सबीलिल्लाह खर्च नहीं करेगा, अपने मनमानी के लिए इस्तेमाल करेगा, यही दौलत को उठाकर अल्लाह उसके साथ जहन्नम में पटकेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक लौंडी अपने आका को पैदा नहीं करेगी। अल्लाहु अकबर कबीरा। यह हदीस जब हम जैसे उलमाए किराम पढ़ते हैं, रोंगटे खड़े हो जाते। मालूम आपको क्या चीज़ है ये? मालूम आपको, अल्लाह के नबी ने कहा एक औरत ऐसे बच्चे को पैदा करेगी जो बड़ा होकर अपनी माँ को लौंडी बनाकर अपनी माँ के साथ जिना करेगा, अपनी माँ को लौंडी बना के रख लेगा। अपनी माँ के साथ कौन सी माँ? मुंह बोली माँ नहीं, दूध पिलाई सो रजाई माँ नहीं, सगी माँ जो जनकर दुनिया में पैदा की, ऐसी माँ के साथ बच्चा जिना करेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी कहते हैं कत्ल कसरत से आम हो जाएगा दुनिया के अंदर, इतनी कसरत से कत्ल व गारतगिरी आम हो जाएगी, कत्ल करने वाले को पता नहीं होगा कि मैंने इसे क्यों कत्ल किया, जो कत्ल हुआ उसे भी पता नहीं होगा कि किस जुर्म में इसने आकर मुझे मार दिया। इतनी कसरत से कत्ल व गारतगिरी आम हो जाएगी क़यामत के करीब। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं ज़माना करीब हो जाएगा। ज़माना करीब होने का मतलब क्या? देखते देखते दिना स्पीड गुजरना शुरू हो जाएंगे, बड़ी तेज़ी से दिना गुजरे। कल तक तुम्हें बच्चे थे, परसों बालिग हो गए, परसों तक बालिग थे, आज तुम जवान हो गए, आज तक तुम जवान थे, देखते देखते अधेड़ उम्र में आ गए, आज तक तुम यंग ऑफ किंग थे, लेकिन तुम्हारे बच्चे भी बड़े हो गए, उनके भी शादियाँ हो गए, नवासे वाले भी हो गए, पोतरे वाले, तुम बूढ़े हो गए। अरे कितना जल्दी ज़माना गुजर गया ना जी हमारा, कल तक बचपना था, आज जवान भी हो गए, परसों बूढ़े भी हो गए। अल्लाह के नबी कहते हैं क़यामत के करीब साल महीने के जैसा गुजरेगा, महीना हफ्ते के जैसा गुजरेगा, हफ्ता एक दिन के जैसा गुजरेगा, एक दिन एक घंटे के जैसा गुजरेगा, घंटा मिनटों सेकेंडों के जैसे गुजरेंगे। आज वही ज़माना है, देखते देखते मौसम चले जा रहा, देखते देखते बच्चे हाथ को आ जा रही, देखते देखते हमारी जवानी ढल जा रही, लेकिन हमारे पास नेकियों का तोशा नहीं आ रहा, हमारे पास नेकियों का तोशा नहीं आ रहा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं बाजार में मालों की कसरत हो जाएगी, बाजार एक दूसरे से करीब आ जाएंगे, और बाजार में लहू लईब की चीज़ें कसरत से बिकने लगेंगी, और इस उम्मत के अंदर शिर्क आम हो जाएगा, शिर्क को खुले आम किया जाएगा, और फहाशी और बदकारी और उरियानियत आम हो जाएगी, खतारहमी को आम कर लिया जाएगा। खतारहमी कहते हैं रिश्तेदारी काटना, उसी आदमी से कांटेक्ट रखा जाएगा जिस आदमी से दुनिया की कोई गर्ज़ो गायत निकलती हो, यानी मालदारों से मतलब परस की दोस्ती, गरीबों को नज़रअंदाज करके निकलना, इन्हें भी खालक बेटा, उन्हें भी खालक बेटा, इन्हें मालदार उन्हें गरीब, उसके साथ दुनिया की दोस्ती, इसके साथ नज़रअंदाज। क्यों? इसके साथ मैं दोस्ती रखा तो क्या भी मिलने वाला नहीं, लेकिन हमारे ये खालक बेटे के साथ कांटेक्ट रखा तो दौलत मिल सकती, सब खर्जा पूछत खर्जा मिल सकता। अल्लाहु अकबर। लोग मतलब के वास्ते एक दूसरे से ताल्लुकात रखेंगे। लोग अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं लोग बूढ़े होंगे लेकिन जवान दिखने की कोशिश करेंगे, काला खिजाब इस्तेमाल करेंगे। अल्लाह के नबी कहते हैं जो लोग काला खिजाब इस्तेमाल करेंगे जन्नत में जाना तो दूर की बात, जन्नत की खुशबू भी ये लोग नहीं पाएंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मेरी उम्मतियों, यहूद और नसारा खिजाब नहीं लगाते, तुम ज़रूर खिजाब लगाओ लेकिन काला कलर हरगिज़ हरगिज़ मत लगाओ। आजकल नाम निकल गई काली मेहंदी का, थे मेहंदी नेचुरल में लालिच रहती, सो काली नहीं निकलती, पीली नहीं निकलती, हरी नहीं निकलती, नाम हमें बदल को रख डाले, ये काली मेहंदी का थे, ये काला केमिकल का, जो भी लगाओ हर वो चीज़ जिससे आपके बाल को काला तब्दील कर दे वो नाजायज़ है। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं जलजले कसरत से आएंगे, सुबह उठते उठते रहने को कई जगह से खबरें आएंगी कि यहाँ जलजला आ गया, वहाँ जलजला आ गया, यहाँ मुल्क तबाह हो गया, जलजले कसरत से आएंगे। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं मुसलमानों के चेहरों को, लोगों के चेहरे मस्ख कर दिए जाएंगे, और लोग फिल्म थिएटरों को, अय्याशी के अड्डों को आबाद करेंगे, लेकिन मस्जिदें कसरत से बनाई जाएंगी, लेकिन मस्जिदें वीरान की वीरान रहेंगी, मस्जिदों में लोग नमाज पढ़ने के लिए नहीं आएंगे।
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, सलाम सिर्फ जाने पहचाने लोगों को किया जाएगा, अनजाने लोगों को दुनिया वाले सलाम करना छोड़ देंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि लोग सबसे जाहिल आदमी के पास फतवा लेने के लिए जाएंगे, पेट चीरे तो अलिफ नहीं निकलता उसके पेट में से, लेकिन क्या है इन्हों हमारे बड़े मुफ्ती साहब, इन्हों क्या बोले वो, इन्हों जिसे हलाल बोले हलाल, इन्हों जिसे हराम बोले हराम, इन्हों जिसे जायज बोले जायज, इन्हों जिसे नाजायज बोले नाजायज। कुरान में क्या लिखो है वो नहीं देखता, हदीस में क्या अल्लाह के नबी बोल रही वो नहीं देखता, हमारे मुफ्ती साहब क्या बोले वो, हालांकि मुफ्ती साहब को अलिफ भी नहीं आता, बे से बिस्मिल्लाह भी नहीं आता, अलिफ से अल्लाह भी नहीं आता। कौम के सबसे बड़े जाहिल को अपना अमीर अपना रहनुमा बना लेंगे और उससे फतवे पूछेंगे, उन्हें खुद भी गुमराह रहेगा और उम्मत को भी गुमराह करेगा, उम्मत को भी गुमराह करेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं लिबास ऐसे पहनाया जाएगा, लिबास ऐसे पहनेंगे, औरतें लिबास पहनने के बावजूद नंगी नजर आएंगी, कसरत से लिबास पहना जाएगा, बड़े बड़े फैशन बड़े बड़े फैशन के दुकानों में जाकर लिबास खरीदा जाएगा, लाखों का नहीं बल्कि हजारों का नहीं लाखों का लिबास होगा, लेकिन वो लिबास पहनने के बावजूद औरतें नंगी नजर आएंगी, कपड़ा ऐसा पहनेंगी जिससे उनके अंदर का बदन झलकेगा। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलात, ऐसी औरतें जो कपड़ा पहनने के बावजूद नंगी लगती हैं और दूसरों को अपने सीने दिखाकर अपनी जानी मायल करती हैं, स्कर्ट पहनकर अपने रान दिखा दिखा कर लोगों को मायल करती हैं, या लेगिंग्स पहनकर टाइट जींस पहनकर या टाइट फिट टी शर्ट पहनकर अपने सीने और अपने रान और अपनी शर्मगाह दिखाकर दूसरे गैर मुहरिमों को अपनी जानी मायल करने वाली एक नंबर की जानिया औरतें होंगी, और ऐसे कपड़े पहने जाएंगे, ऐसी कपड़े पहनने वाली नाला औरतें जन्नत में जाना तो दूर की बात, जन्नत की खुशबू भी अल्लाह इनको मयसर नहीं करेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं इन फितनों के जमाने में, इन फितनों के जमाने में जो माह जो पहले दिन का चांद होगा आसमान में, जैसे रमजान का चांद, जैसे बकरीद का चांद, अल्लाह जानबूझकर उस चांद को मोटा निकाल कर पैदा करेगा, पहले ही दिन का चांद होगा लेकिन अल्लाह मोटा निकालेगा आसमान में, लोग ये तसव्वुर करना शुरू करेंगे ये तो कल का चांद है, ये तो परसों का चांद है, लोग ये तसव्वुर करना शुरू करेंगे, शक वाले दिनों में रोजा रखना शुरू करेंगे। अल्लाह के नबी कहते हैं जो शक वाले दिन रोजा रखेगा अल्लाह के नबी की उसने नाफरमानी किया, तुमको आजमाने के लिए कयामत के करीब पहले दिन का चांद को अल्लाह मोटा बनाकर आसमान में तुलू करेगा तुम्हारी आजमाइश के लिए, कयामत की निशानियों में की एक निशानी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं झूठ कसरत से बोला जाएगा, कसरत से लोग झूठ को फैलाना शुरू करेंगे, झूठ बोलते हुए जर्रा भी शर्म महसूस नहीं करेंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं लोग झूठी गवाही देंगे और हद से ज्यादा औरतें मर्दों की मुशाबिहत, मर्द औरतों की मुशाबिहत करेंगे, मर्द होकर औरतों के कपड़े, औरतें होकर मर्द बानों के कपड़े, और मर्द बाने औरतों की मुशाबिहत, कैसे मुशाबिहत, अल्लाह ताला मर्द बाने की शान दिया मुछियां, अल्लाह मोमिन की शान दिया दाढ़ी, मुछिया भी मुंडा लिया दाढ़ी भी मुंडा लिया, क्या भाई इन्हें कैसा लग रहा, बिल्कुल औरतों के जैसा लग रहा, कपड़े भी कैसा पहनता, औरतों के कपड़े, हमारी लड़कियां कैसे कपड़े पहन रही, औरतों के नहीं बल्कि मर्दबानों के जींस, मर्दबानों के शर्ट, मर्दबानों के टी शर्ट। अल्लाह के नबी ने कहा अल्लाह की लानत ऐसे मर्दों पर जो मर्द होकर औरतों की मुशाबिहत करता है, अल्लाह की लानत ऐसे औरतों पर जो औरतें होकर मर्दों की मुशाबिहत करती हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कयामत के करीब अचानक मौत आना शुरू हो जाएगी, बैठे बैठे आदमी मर जाएगा हार्ट अटैक की मौत, पहले के जमाने में कोई जानता भी नहीं था ये अजाबात में से अजाब है, ये कयामत की निशानियों में एक निशानी है, ये क्या भाई हार्ट अटैक का थे, अब बीच खाना खा लेगा, अब बीच बात करे, अभी घर को गया लटक का तो मर को गया, जाते जाते क्या कि गाड़ी में से गिर गया, क्या हुआ हार्ट अटैक आया, अचानक मौत आना शुरू होगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं अरब की सरजमीन जो आज के माहौल में बंजर जमीन है कयामत के करीब हरी भरी हो जाएगी, अरब के अंदर हद से ज्यादा बारिशें होंगी और अरब की यह सरजमीन हरियाली से आबाद हो जाएगी, ये कयामत की निशानियों में की एक निशानी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं इसी अरब के किनारे दरियाए फुरात के किनारे, दरियाए फुरात के किनारे अरब में, दरियाए फुरात के किनारे अल्लाह समंदर में से एक बड़ा सोने का पहाड़ निकाल देगा,
जैसे ही दुनिया वालों को इत्तला मिलेगी कि अचानक दरियाए फुरात के किनारे ज़मीन में से सोने का पहाड़ निकल गया, उस सोने को हासिल करने, उस प्योर गोल्ड को हासिल करने दुनिया के कोने कोने से काफिले आएंगे। नबी कहते हैं मेरे उम्मतियों, कभी दुनिया में माल के फितने में ना पड़ना, कभी माल की हिरस ना करना, अल्लाह के जन्नत की हिरस करना, दुनिया में माल की हिरस ना करना। जितने भी लोग दरियाए फुरात के किनारे ये सोने का पहाड़ हासिल करने के लिए जाएंगे, 100 का गिरोह जाएगा, 99 आदमी, ये मेरा सोना, ये तब मैं पहले भर लिया था, ये थैला मेरा, ये बैग मेरी, ये सुन्ना मेरा, ऐसा बोलते बोलते एक दूसरे को मार को वहीं पर 99 आदमी मर जाएंगे। एक आदमी बसता, 100 आदमियों में एक आदमी बसता, उन्हें सुनना ले आता, उन्हें जैसे ही यहां दुनिया में आता सारे लोग शहद की मक्खियां घेर ले, सरका घेर ले, उसे मार को उसका सुनना कब्जा कर ले। नबी कहते हैं उस सुनने के पीछे जितने भी लोग जाएंगे एक भी नहीं बचेगा, ना वहां ना यहां, ये 90 पनों तो वहां मर जाएंगे, ये कला लेकर आता बेचारा उसे भी मार को उसके सुनने कब्जा कर लेंगे। सुनने की हिरस मत करना, लेकिन दरियाए फुरात में अल्लाह ताला सोने का पहाड़ निकालेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, दरिंदे बोले तो ये शेर, ये चीते, ये बांदरे, ये घोड़े, ये गधे, ये खच्चर, दरिंदे जानवर चौपाए इंसानों जैसे बात करेंगे, ये पत्थर, ये दरख्त, ये सारे के सारे क़यामत के करीब बोलना शुरू कर देंगे, अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतका कुल्ला शै, दुनिया के हर मखलूक को बोलने की कुव्वत अता करने वाली ज़ात अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की है, वो अल्लाह हर मखलूक को बोलने की कुव्वत दे देगा सिवाय दरख्त, बरगद दरख्त के। एक बरगद दरख्त ऐसा है जो बात नहीं करेगा, उस बरगद दरख्त के पीछे यहूदी छपेंगे लेकिन वो बरगद दरख्त ये इत्तला नहीं देगा, या अब्दुल्लाह ऐ अल्लाह के बंदे ताल हिनाक इधर आ, फखलिफली हाजा यहूदी, ये मेरे पीछे यहूदी छुपा बैठा है, फाकज हो फकतुल हो, इसे पकड़ और इसे कत्ल कर दे। सारी दुनिया के दरख्त बोलेंगे, सारे पत्थर बोलेंगे, सारे मकान बोलेंगे, सारी दीवारें बोलेंगी, लेकिन बरगद का दरख्त नहीं बोलेगा, ये अल्लाह की मशीयत है। इसीलिए आज दुनिया में यहूदी कसरत से बरगद का दरख्त की बीज बोई और उसकी रसाई करते हैं, खैर वो जैसा भी कर ले अल्लाह के अजाब से कोई माई का लाल नहीं बचेगा। रूमियों के साथ मुसलमानों की जंग होगी, रूमी मुसलमानों के साथ गद्दारी कर देंगे, रूम में सबसे ज्यादा यहूदी जमा रहेंगे और रूम के यहूदी मुसलमानों के साथ समझौता करते करते अचानक गद्दारी कर देंगे और ये लोग मुसलमानों पर चढ़ाई करने के लिए, जंग करने के लिए आ जाएंगे। रूम की हिमायत में, रूम के यहूदियों की हिमायत में दुनिया के 80 ममालिक के लोग मुसलमानों को मिटाने के लिए आएंगे। 80 ममालिक के 80 झंडे होंगे, हर झंडे के नीचे 12,000 का लश्कर होगा। कितने ममालिक? 80 ममालिक, हर मुल्क का एक झंडा और हर झंडे के नीचे 12,000 का लश्कर। बुखारी की हदीस में 12,000 का लश्कर, मुस्लिम की हदीस में 10,000 का लश्कर। अल्लाह तबारक व तआला के नबी कहते हैं ये सारे लश्कर मुसलमानों को मिलियामेट करने आएंगे। उस वक्त मुसलमानों के रहबर अल्लाह महदी अलैहिस्सलाम को बनाएगा, महदी अलैहिस्सलाम की नियाबत में ये मुसलमान उन यहूदियों के छक्के छुड़ा देंगे, 3, 13, 9, 18 करके इनको मिलियामेट कर देंगे, सारी दुनिया से यहूदियों का खात्मा किया जाएगा। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं मदीना अपने बुरे आदमियों को ऐसे निकालेगा जैसे भट्टी में लोहा रखने के बाद जलाकर अपने जंग को निकालकर क्लीन कर देता है। मदीने के अंदर एक भी मुनाफिक जी नहीं पाएगा, मदीने के अंदर रिहाइश कर नहीं पाएगा, ये मदीना सारे बुरे लोगों को निकाल कर बाहर कर देगा। फिर नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं हाजा तय्यबा, हाजा तय्यबा, हाजा तय्यबा। इसी तरह जुमा के दिन अपने हाथ के असा को मिंबरे रसूल के नीचे जमीन, मदीने तय्यबा के जमीन पर 3 बार मार मार कर नबी कहते हैं इसी तय्यबा, इसी मदीने तय्यबा में दरिंदे आकर बस जाएंगे, शेर, चीते, बबर जो इंसानों को फाड़ खाने वाले दरिंदे होंगे, मेरा मदीना दरिंदों से आबाद हो जाएगा, इंसान यहां से भाग जाएंगे, ये कयामत के करीब होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं बैतुल्लाह को, काबतुल्लाह में एक हबशी गुलाम जाएगा और हबशी गुलाम काबतुल्लाह के पर्दों को निकाल कर आग लगाकर वही हबशी गुलाम काबतुल्लाह को गिरा देगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं औरतों की कसरत होगी, मर्दों की किल्लत होगी, एक एक मर्द के पीछे 50-50 औरतें दौड़ेंगी, 50-50 औरतें दौड़ेंगी। अल्लाहु अकबर, मर्द इन औरतों से हार जाएगा, भागेगा, लेकिन उसे पकड़ेंगी, मारेंगी और उसे खींचेंगी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
और उस जमाने में जिना जानवरों की तरह सड़कों पर किया जाएगा, जानवरों की तरह सड़कों पर, बिल्कुल नंगी औरतें, बदन पर एक धागे के बराबर कपड़ा नहीं होगा, एक धागे के बराबर, ऊपर से नीचे मुकम्मल बराहनी औरतें, एक एक मर्द के पीछे 50-50, एक हदीस में 52 है, 52 औरतें, मर्द भागेंगे लेकिन औरतें पकड़ेंगी, जानवरों की तरह सड़कों पर गलियों में जिना आम हो जाएगा। नबी कहते हैं मेरे सहाबा उस जमाने में ईमान को अपने बस में रखना ऐसा हो जाएगा जैसे हथेली में अंगार रख कर चलने के ममासिल हो जाएगा, ईमान उस वक्त बाकी नहीं रहेगा। शायद उस जमाने में सबसे अच्छा इंसान, सबसे नेक इंसान उस जमाने का वो होगा जो ये जुमला बोलेगा, अरे अल्लाह के बंदे तुझे जिना करना ही है, यहां सड़क पर क्यों कर रहा, जरा दीवार के पीछे जाके कर ले। ये जुमला बोलने वाला उस जमाने का सबसे बेहतरीन इंसान होगा। लेकिन अल्लाह के नबी कहते हैं ये तमाम चीजें वकू होकर रहेंगी, ये दुनिया में आकर रहेंगी। अब आप सोचिए, अपने दिल पर हाथ रख कर देखिए, इन फितनों में से कितने फितनों हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। हमारे घरों में डीजे बाजे 24 घंटे, टीवी कटे, डिश केबल कटे, फलां फिल्म के गाने कटे, हमारे मोबाइल में गाने, हमारे घरों में नाच गाने और अय्याशी, फहाशी, उरियानियत। हम अपने औरतों को ऐसे कपड़े दिलाते हैं जैसे फिल्म रिलीज होकर आता है, उसी फिल्म के कपड़े मार्केट में आते हैं, उस फिल्म के नाम से आते हैं, हम उन फिल्मों के कपड़े अपने औरतों को पहनाते हैं जिसमें पूरा आस्तीन नज़र आता है, पूरा हाथ नज़र आता है, उनका सीना नज़र आता है, नज़र आते हैं। अल्लाहु अकबर। नबी ने कहा जब औरत बालिग होती है उसके सर के लेकर बदन तक छुपाने के काबिल पर्दे में है, वो औरत पर्दा है, अगर उसका कोई बदन का हिस्सा ना महरिमों को दिखाती है तो अल्लाह की लानत उसके ऊपर बरसती है। आज कयामत की ये छोटी निशानियां आ चुकी हैं, अब इंतजार है तो सिर्फ 10 बड़ी निशानियों का इंतजार है। जब वो 10 बड़ी निशानी आएंगी कोई माई कलाल दुनिया में नहीं बचेगा। बस मैं इसी पर अपनी बात खत्म करता हूं। अल्लाह ने मुझे मौका दिया तो कभी इंशाल्लाह उन 10 बड़ी निशानियों के ऊपर मैं आपके सामने दोबारा बयान करूंगा। अल्लाह ताला हम तमाम को इस दुनिया में जब तक जी रहे हैं, जिस माहौल से हम दुनिया गुजार रहे हैं, ऐ अल्लाह इन इबरतनाक क़यामत की निशानियों को देखकर इबरत हासिल करके क़यामत का, आखिरत का तोशा, नेकियों का तोशा तैयार करने के हमें तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम के नेक आमाल को कबूल फरमा, हमको हर बुराई से तो महफूज़ फरमा ले, हर बदकारी से महफूज़ फरमा ले, ऐ अल्लाह हर जिनाकारी से हमें महफूज़ फरमा ले, हर नाच गाने के आलतों से, हर फहाशी से, हर उरियानियत से, ऐ अल्लाह इन तमाम बुराइयों से हमारी हिफाजत अता फरमा। आमीन। अकुल क़ौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।